बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम उम्मीद करते हैं आप सारे दोस्त खैर खैरियत से होंगे और खुशआबाद होंगे। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल फिजान अजीज विद होलसेल मार्केट। तो आज आपके लिए शानदार किस्म के बाउल सेट की वीडियो लेकर आ गए हैं, तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। सबसे पहले आपको ये बाउल सेट दिखा रहे हैं, ये देखें 4 पीस का ये सेट है और इसमें आपको 5 कलर मिल जाएंगे। काफी खूबसूरत चीजें बनी हुई है। एक पीस मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा और ये सेम साइज के हैं, यानी कि छोटे बड़ा नहीं है। इसका जो साइज है वो एक ही है, तो एक मैं आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ। ये देखें काफी खूबसूरत बने हुए हैं, मैक्रो ओवन शेप हैं और ये बाजार 350 और 300 के सेल हो रहे हैं, लेकिन हम आपको देंगे सिर्फ और सिर्फ होलसेल रेट पर 180 रुपए के। 180 रुपए के ये आपको मिल जाएंगे और कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत के साथ ये चीजें आपको मिल रही हैं। उसके अलावा जनाब आपको और दिखा रहे हैं प्रिंट के अंदर, ये देखें काफी खूबसूरत बने हुए हैं और 4 पीस का ये सेट है और इसमें मल्टी प्रिंट आपको मिल जाएंगे। ये बाजार 300 350 का सेल हो रहा है, लेकिन हम आपको देंगे सिर्फ और सिर्फ 220 रुपए का होलसेल रेट पर। इनके आप रेट दराज पर चेक कर सकते हैं। ओमेगा ब्रांड है, इसको आप सर्च करेंगे तो इनके रेट वगैरह ऑनलाइन आप देख सकते हैं। उसके अलावा इसमें जो बड़ा साइज है वो आपको दिखा रहे हैं, ये देखें गोल शेप में ये बना हुआ है और काफी खूबसूरत ये बना हुआ है। आपको 400 450 का मिलेगा, लेकिन हम आपको देंगे सिर्फ और सिर्फ होलसेल रेट पर 250 रुपए का। इसका जो प्रिंट है देख लें आप, काफी खूबसूरत चीज बनी हुई है और ये जो बाउल सेट है ये हम काफी अरसे से सेल कर रहे हैं। इनकी कंप्लेंट जीरो है। मैक्रो ओवन ये शेप हैं, काफी अच्छे बने हुए हैं। इसमें हमारे पास चौरस भी मौजूद है, वो भी आपको दिखा रहे हैं। ये देखें इसमें जो प्रिंट है वो भी आपको दिखा देते हैं। काफी खूबसूरत सेट बना हुआ है, आप ये किसी को गिफ्ट करें, काफी अच्छी चीज है और रेट भी काफी मुनासिब है। 250 रुपए का आपको मिल रहा है जनाब हमसे। अगर आप ऑनलाइन लेने जाएंगे तो 450 500 का मिलेगा। पहले आप रेट चेक करें, फिर हमसे आप रब्ता किया करें। उसके अलावा जनाब आगे बढ़ते हैं, आपको और भी बॉल सेट दिखा रहे हैं। ये देखिए ये है जनाब 4 पीस का सेट और इसमें आपको मल्टी प्रिंट मिल जाएंगे 5 से 6। और मैं आपको ये देखें प्रिंट दिखा रहा हूँ, काफ़ी खूबसूरत इसमें बने हुए हैं और इसमें जो और प्रिंट है वो आपको हम व्हाट्सएप पर इनकी तस्वीरें भेज देंगे। ये देख लें, ये जनाब आपको दिखा रहे हैं 4 पीस का सेट। ये आपको मिलने वाला है 470 रुपए का और ये ऑनलाइन 700 750 का सेल हो रहा है, लेकिन हम आपको देंगे सिर्फ और सिर्फ 470 रुपए में। उसके अलावा आप ये देख लें, ये है जनाब मैक्रो ओवन शेप में और ये लॉक वाला बना हुआ है चौरस शेप के अंदर। इसके अंदर ये जैन लगा हुआ है। जैन का ये फायदा होता है आपका कोई भी सालन वगैरह लीक वगैरह नहीं होता। ये देख लें काफ़ी अच्छा ये प्रोडक्ट बना हुआ है, आपको 500 रुपए का ये मिल जाएगा और अगर आप ऑनलाइन लेने जाएँ तो ये 650 700 रुपए का आपको मिलेगा और ये चीज़ें आपको कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत के साथ मिल रही हैं। उसके अलावा ये जो बॉल सेट है ये भी आप देख लें, इसमें हमारे पास 5 से 6 कलर मौजूद हैं। 2 मैं आपको दिखा रहा हूँ और एक मैं आपको ओपन करके दिखाऊँगा। वो पीछे पड़ा है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। काफ़ी खूबसूरत सेट बना हुआ है, ये देखें और इसका जो साइज़ है वो भी बड़ा है। तो ये आपको मिल जाएगा 450 का हमसे। अगर आप ऑनलाइन लेने जाएँगे तो ये आपको 700 600 का के दरमियान में मिलेगा। हम आपको देंगे सिर्फ़ और सिर्फ़ 450 रुपए के अंदर और कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत के साथ। उसके अलावा ये देखिए, ये है गोल अपना गोल शेप के अंदर है, तो ये जनाब आपको मिल जाएगा 600 रुपए का और ये ऑनलाइन 800 850 का सेल हो रहा है। एक पीस मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, काफ़ी अच्छे इसके लॉक हैं। इसके जो लॉक हैं वो ख़राब नहीं होते और ये जो बाउल है हम काफ़ी अरसे से सेल कर रहे हैं, इसकी कंप्लेंट सिफर है। ये देखें, ये जो इसके ऊपर जैन लगा हुआ है ना, इससे आपका सालन वगैरह महफूज रहता है, यानी कि लीक वगैरह नहीं होता, बेशक ये उल्टा क्यों ना हो जाए। तो ये चीज़ें आप देख लिया करें। आपको मिलने वाला है 3 पीस का सेट सिर्फ और सिर्फ 600 रुपए का और ये 800 साढ़े 800 रुपए का ऑनलाइन सेल हो रहा है। अभी तक आप हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूला करें। ये आपको जनाब बॉल सेट दिखा रहे हैं, ये है जनाब 5 पीस का सेट। एक पीस आपको ओपन करके भी दिखाते हैं। काफ़ी खूबसूरत ये प्रोडक्ट बना हुआ है और ये ऑनलाइन 1000 तक भी सेल हो रहा है। आप इन चीज़ों के रेट पहले कंफर्म किया करें, फिर हमसे रब्ता किया करें। एक पीस आपको ओपन करके दिखा रहे हैं, ये देखें 5 पीस का सेट आपको मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 650 रुपए का। 650 रुपए का ये आपको मिल जाएगा और कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत के साथ ये चीज़ें आपको मिल रही हैं। उसके अलावा जनाब आगे बढ़ते हैं, आपको और भी बाउल सेट दिखाते हैं। ये देखें, इसमें हमारे पास 5 से 6 कलर मौजूद हैं, मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। ये देखें काफ़ी खूबसूरत ये सेट है और ये 3 पीस का सेट है। एक पीस मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ, काफ़ी अच्छी चीज़ बनी हुई है और ये ऑनलाइन 650 700 का सेल हो रहा है और हम आपको देने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 450 रुपए का। ये देख लें आप, ये है हमारा जनाब वीडियो का लास्ट वाला प्रोडक्ट। ये देखें, ये आपको मिलने वाला है 450 रुपए का। दुकान का एड्रेस आप नोट कर लें। दुकान हमारी मौजूद है जनाब मियाँ वाली के मेन बाज़ार में।
आप किसी से भी पूछ लें, गोश्त वाली गली के सामने हमारी दुकान है, या आप किसी से पुरानी सब्ज़ी मंडी का भी पूछ सकते हैं। खैबर क्रॉकरी दुकान का नाम है। अगर हमारी वीडियो का आपको कोई सा भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर करना ना भूला करें।